वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। कार्तिक नाउ कीप क्वाइट। नो एक मिनट, हम भी पढ़ाई की बातें करने लगे हैं। चलिए, सो वी वर डूइंग एक्सरसाइज 12.3 and I think up to 8th question we have finished. Question number 9th we have to start with, so get ready with your books at page number 236 and let us start with question number 9. Exercise 12.3, question number 9. AB and CD are the two diameters of a circle. We are given a circle with two diameters. One is in the vertical direction named AB, another is in the horizontal direction named CD, intersecting each other at the point O. So two diameters of the circle, they are given to us, AB and CD, intersecting each other at the point O. And moreover, the diameters, they are perpendicular as well. You know, a circle is having so many diameters and not all the diameters are perpendicular. If I make the diameters like this, then the angle between them is different. They are not perpendicular. But there is speciality of the diameters which are given to us in this question, that they are given to be kya? Perpendicular. So diameters, they are given to be perpendiculars. And then he says, OA is equal to 7 centimeter. OA 7, that means radius of the circle is given to be 7 centimeter. Radius of the circle is given to be 7 centimeter, right? So he says, find the area of the shaded region. One more circle has been formed here. Circle formed here and the shaded region is 1 and 2. This is the shaded region which we have to find out. Now see, in this shaded region, you are having two areas. One is so very simple, the area of this circle, right? Is circle ka area find karenge. What is the radius, what is the diameter of this circle? 7. So wahan se radius aa jayega. Next, we want to find the area of this shaded region. There are two ways to find it. First is, from this semicircle, this side semicircle, you delete the area of this triangle. Aap semicircle mein se ट्राइंगल का एरिया क्या कर दो, माइनस कर दो, या फिर आप इधर से इस सेगमेंट का और इस सेगमेंट का एरिया फाइंड कर दो. दोनों आइडेंटिकल सेगमेंट है, एक सेगमेंट का फाइंड करके उसको 2 से मल्टीप्लाई कर दो. व्हाट विल बी द एंगल ऑफ द सेगमेंट, 90, एंड व्हाट विल बी द रेडियस ऑफ ईच सेगमेंट, 7. विच वे यू वॉन्ट टू लाइक, सेगमेंट से कर लें, सेगमेंट से थोड़ी कैलकुलेशन ईजी हो जाएगी, ठीक है. अदरवाइज सेमी सर्कल में से आपको ट्राइंगल, ट्राइंगल के लिए भी क्या चाहिए होगा, बेस एंड हाइट. फिर ये बेस डायामीटर होगा और हाइट क्या होगी, रेडियस. तो वी विल डू विद द सेगमेंट. व्हाई आई वुड लाइक टू प्रेफर, क्यों सेम होगी, हाइट है 7 एंड रेडियस एंड डायामीटर बेस 14 होएगा. विनीत मैम इज टेलिंग यू, हाँ, दिस इज 14 and this is 7. Okay ma'am, should I proceed? चलिए, so हमें यहाँ पे, मैं segment क्यों prefer कर रही हूँ, because for segments area I need two things. One is radius, that is with me. Another I need angle, that is 90, that is 2 with me. So better to go with segment, that will reduce the time in solving calculation. ठीक है, so you will write area of shaded region is equal to area of circle with diameter 7. मैंने diameter लिखा यहाँ पे, and bracket में लिख लो radius 7/2 plus area segment OBD plus area
segment ODA. Area segment OBD plus area segment ODA. आप यहाँ पे लिख लो विद रेडियस 7 थीटा 90. यहाँ पे भी रेडियस 7 थीटा 90. Because the diameters they are perpendicular, so theta will be 90 of each segment. Okay, चलिए. So this is equal to area of circle pi r square. यहाँ पे r different ले लो. उधर small r लिया हुआ है ना, यहाँ पे capital R लो. Same है. Plus these two are identical. ठीक है, एक जैसे हैं. You can write two times area segment OBD as both are identical. मैंने सीधा लिख दिया with R. लिखने का वैसे अब कोई मतलब ही नहीं रहा क्योंकि कुछ भी नहीं लिखना, सिर्फ एक एमसीक्यू पे टिक करना है जिससे हमें मार्क्स मिलेंगे. रफ में आपने क्या किया उसकी कोई आपकी कैमरा से मूवी नहीं बना रहा, ठीक है, दैट इज बिहाइंड द कर्टन. बस आपने कैलकुलेशन ठीक से करनी है. दिस इज पाई 22/7 आर स्क्वायर 7/2. Now, Karthik, can you tell me area of the minor segment formula? R square into pi r square. R square. देखो, when I started with the lecture, Karthik was saying, ma'am, पढ़ाई की बातें कर रहे हैं. काश आपने segment के area का फॉर्मूला याद किया होता. आर स्क्वायर पाई थीटा अपॉन 360 माइनस साइन. चलिए लेट अस पुट द वैल्यूज. दिस बिकम्स 22/7 प्लस इनटू 49/4. तो यहाँ पे कैपिटल आर लिख लो क्योंकि हमने कैपिटल आर लिया हुआ है. 7 स्क्वायर 22/7 थीटा 90/360 माइनस साइन 90/2 कॉस 90/2. दिस विल बी 77/2 टू इंटू 49 11/14 साइन 45 cos 45. 77/2 11/14 sin 45 1/√2 and even cos 45 is 1/√2. Next further calculations I am leaving to you. Khud karoge. Further calculations you will do yourself. पूरी कैलकुलेशन आफ्टर डूइंग ऑल यू आर टेलिंग द फाइनल आंसर 66.5. व्हिच मेथड यू हैव ऑप्टेड? सेमी सर्कल माइनस ट्रायंगल. कोई बात नहीं, जो भी आपको इजी लगता है, जहां से कैलकुलेशंस आसान है. सो आफ्टर डूइंग ऑल द कैलकुलेशंस योर फाइनल आंसर विल बी 66.5. अपने आप करना कैलकुलेशंस, आई एम लीविंग टू यू. Let us start with question number 10. Tenth question is, the area of an equilateral triangle ABC. Triangle is like this. Its area is given to be 17320.5. Equilateral triangle is there whose area is given like 17320.5. With each vertex of the triangle as center, three circles are drawn whose radius is equal to half of the length of the side. कैसे तीन circles यहाँ पे draw किए?
three circles by taking each vertex of the triangle as center, they have been made in the figure like this. 16 students are sitting over here, 20 are in online classes, only 36, yani 7 are absent today. Chaliye. Kya pata? हाँ वो तो इक्विलेटर है तो एंगल पता ही होगा. यस सो व्हाट ही सेज फाइंड द एरिया ऑफ द शेडेड रीजन यूजिंग पाई इज इक्वल टू 3.14 एंड वैल्यू ऑफ रूट 3 इज इक्वल टू 1.73205. पाई एंड रूट आर टू बी यूज्ड लाइक दिस ओनली. दिस विल give you the better way to do the calculation. If you are taking pi to be 22 by 7 and root 3 to be different than that of the given, then your correct answer will not be there. Mala thodi complication hogi calculation mein. But we want to find the area of the shaded region. Now see, if we talk about this shaded region, out of this whole triangle, वैसे अगर मैं बात करूं तो मेरे लिए इस फिगर का कोई मैटर नहीं है. This figure doesn't matter for me. Only this much figure is important. So you want to find the shaded area. So that means from the triangle, the unshaded is to be subtracted. And this unshaded, if I make one circle, this unshaded area with respect to this circle, quadrant. For 90 degree angle hota hai quadrant ka. Ye quadrant hai. Circle ye hai, to ye quadrant hai. Hai na? क्वाड्रेंट हमेशा 90 डिग्री पे होता है. इफ आई एम टॉकिंग अबाउट दिस रीजन विद रिस्पेक्ट टू दिस सर्कल, व्हाट इट इज फॉर्मिंग? माइनर सेक्टर. टू फाइंड द एरिया ऑफ द माइनर सेक्टर, और मोर ओवर दीज थ्री आर आइडेंटिकल, ये भी एक जैसे ही है. बिकॉज ऑल दीज सेक्टर्स, ऑल दीज सर्कल्स विच आर कंस्ट्रक्टेड, देयर रेडियस इज हाफ द साइड ऑफ द ट्राइंगल. जब तीन सेक्टर्स की रेडियस सेम है तो नेचुरली उनका एरिया सेम होगा, अगर थीटा सेम है तो. आई एम टॉकिंग अबाउट दिस थीटा, दिस इज सेंटर ऑफ द सर्कल. सर्कल के सेंटर पे जो रेडियस एंगल बनाती है वो होता है सेक्टर का एंगल. कैन एनीवन टेल मी द एंगल ऑफ ईच सेक्टर? 60 डिग्री. एज इक्विलेटरल ट्रायंगल्स ईच एंगल इज 60 डिग्री. सो व्हाट टू डू, आउट ऑफ दिस ट्रायंगल एरिया ऑफ द थ्री सेगमेंट्स आर टू बी सबट्रैक्टेड, सॉरी थ्री सेक्टर्स आर टू बी सबट्रैक्टेड टू गेट द एरिया ऑफ द शेडेड पोर्शन. ये ट्राइंगल है, ये शेडेड पोर्शन है. शेडेड पोर्शन के लिए मैंने इसको रब कर दिया था ताकि आपको अच्छे से समझ आए. हमें ये फर्स्ट सेकंड थर्ड एरिया जो है वो ट्राइंगल में से माइनस करना है. अब ये फर्स्ट जो एरिया है विद रिस्पेक्ट टू दिस सर्कल, व्हाट इट इज फॉर्मिंग? सेक्टर. बिकॉज टू रेडियस एंड आर्क सेक्टर. सेक्टर के एरिया के लिए क्या क्या चाहिए होता है? थीटा एंड रेडियस. व्हाट इज थीटा एंड रेडियस? अब हम अभी फाइंड करेंगे. तीनों आइडेंटिकल है, ठीक है. चलिए राइट डाउन. फर्स्ट ऑफ ऑल वी नीड टू फाइंड द रेडियस ऑफ ईच सेक्टर, एंड रेडियस ऑफ ईच सेक्टर इज हाफ द साइड ऑफ द ट्राइंगल. दैट मीन्स वी नीड टू फाइंड द साइड ऑफ द ट्राइंगल. फर्स्टली एरिया ऑफ ट्राइंगल इज गिवन, एंड वट काइंड ऑफ ट्राइंगल इज एबीसी? एरिया के नीचे एरिया का फॉर्मूला लगा, रूट थ्री बाय फोर ए स्क्वेयर. ए स्क्वेयर को अपने पास रखो, 1732.5 × 4 ओवर रूट थ्री. पुट द वैल्यू ऑफ रूट थ्री. ए स्क्वेयर 1732.5, रूट थ्री इज 1.73205 × 4. After solving it, you will be getting 40,000, I think. बड़ा आसान है इसको सॉल्व करना. डेसिमल हटा देना, वो सीधे कट जाएंगे और आपके पास 40,000 बचेगा, ठीक है. यू नीड टू फाइंड ए स्क्वेयर, शिफ्ट्स ऑन अनदर साइड बिकम स्क्वेयर रूट. तो 4 का स्क्वेयर रूट 2, 2 जीरोस 1 0, 2 0 1 0. सो 200 बिकम्स द साइड ऑफ द स्क्वेयर. Now you write radius of each sector
with center of circles at A, B, C is equal to side का half R लिखो इसको 100. So radius of each sector it comes out to be 100. Now area of shaded portion, area shaded portion is equal to area of the shaded portion. This is equal to area triangle ABC. मैं सीधा लिखने लगी हूँ minus 3 times क्योंकि तीनों के तीनों sectors identical हैं. Minus 3 times area of sector with R 100 and theta 60. देखो मैंने कुछ explain, मैंने verbally आपको explain कर दिया that why I am taking theta to be 60. लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि MCQs हैं. कोई मैटर नहीं करेगा. एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी इट इज गिवन टू बी 17320.5 माइनस 3. कार्तिक व्हाट इज द एरिया ऑफ द सेक्टर ऑफ द सर्कल? एक जोत बिल्कुल ठीक. थीटा बाय 360 इंटू पाई आर स्क्वायर. इतने क्वेश्चंस हमने कर लिए. एवरी टाइम आई स्पीक द फॉर्मूला इवन देन यू आर नॉट रिमेम्बरिंग. This is theta by 360 pi r square. So you will be having 17320.5 minus 3 into theta is 60 over 360 into pi 22 by 7 r square. R right now we have find out pi. Okay, pi is to be taken as 3.14. R हमारे पास 100 ही था ना. चलो करो जरा इसको सॉल्व. दो एंड गेट द आंसर. कितना आ रहा है? 1600. सेंटीमीटर स्क्वायर. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11. ओके विद दिस सॉल्यूशन केशव रिक्की. क्वेश्चन नंबर 11. Eleventh question is, on a square handkerchief, 9 circular design, each of radius 7 centimeter are made. There is a handkerchief which is of the square shape. Asking the time in mass period. What seems to be good on your personality, Kanishka? When the bell will go, मैंने अपने आप ही चले जाना है. तो फर्क मेरे को खुद नहीं शौक है बेल के बाद पढ़ाने का. रेडियस 9 स्मॉल डिजाइंस दे वर बीइंग मेड लाइक दिस. नाइन आइडेंटिकल डिजाइंस हैंकरचीफ को डिजाइनिंग करी गई है. इस तरह से बनाए गए हैं. ईच सर्कुलर शेप है. Each is having radius 7 centimeter. ये 7. तो diameter कितना हुआ? 14, 14 and 14. Radius of each semi each circle which has been made in the hanky, it is 7. So diameter will be 14. Find the area of the remaining portion. पूरे hanky में से इन 9 circles के area को minus करके we can get the area of the remaining portion. Now the question is, पूरे square के area के लिए हमें square की क्या चाहिए? Section में it's not drawing period. You are doing drawing on your copy. Where is your book? Do bring your book, right? अच्छा,
आधा साल रह गया वाइन कराने के लिए, ठीक है चलिए। सो आप कह रहे थे कि एक्टिंग नहीं करते बच्चे टीचर के सामने, इससे बड़ी एक्टिंग इसने कोई कोई नहीं कर सकता। कितने मतलब इसने अच्छे एक्सप्रेशन के साथ बोला कि बाइन, मेरे को भी यकीन हुआ कि बाइन कराने के लिए दी हुआ। अच्छा अच्छा लिसन, तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी नीड द साइड ऑफ द स्क्वायर। सी 14 14 14 मिला के कितना बना 42। तो साइड ऑफ द स्क्वायर राइट डाउन, साइड ऑफ द स्क्वायर 14 प्लस 14 प्लस 14, नो नीड टू एक्सप्लेन डायमीटर ये वो, सीधा आप समझो इसको, दैट इज इंपॉर्टेंट नाउ बिकॉज इन द नेक्स्ट टर्म, जब नेक्स्ट टर्म आएगी बोर्ड की तो उसमें भी पेपर्स और सब्जेक्टिव हो जाए, बट उसमें पिछले चैप्टर गए, फायदा हो गया आपको आधी बुक एट ए टाइम करनी है, ठीक है चलो। सो एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन, एरिया ऑफ रिमेनिंग पोर्शन, तब देखेंगे कि अच्छे से कैसे एक्सप्लेन करके लिखना है। एरिया ऑफ रिमेनिंग पोर्शन इज इक्वल टू एरिया ऑफ स्क्वायर माइनस एरिया ऑफ नाइन सर्कल्स ऑफ रेडियस 7 सेंटीमीटर ईच, ऑफ रेडियस 7 सेंटीमीटर ईच। एरिया स्क्वायर इज साइड स्क्वायर माइनस 9 into π r² दिस इज 42 square माइनस 9 into 22/7 into 7² 42 का स्क्वायर 1764 माइनस 9 into 22 into 7 कितना आ रहा है, माइनस करने के बाद 378। दिस इज द एरिया ऑफ रिमेनिंग पोर्शन। डू द कैलकुलेशन साइड बाय साइड, दोज हु आर सिटिंग एट होम बस थॉट लगा लेते हैं एक अपनी डीपी की जगह पे, या फिर अपना नाम, शक्लें पता नहीं क्यों अपनी दिखानी मुनासिब नहीं समझते हैं। वीडियो ऑन करके बैठा करो, यू आर इन बोर्ड क्लास, लेट मी सी व्हाट यू आर डूइंग साइड बाय साइड। सिर्फ भूमिका नहीं करी हुई है या फिर माधव करता होता था, माधव स्कूल में आ गया तो फिर क्या हुआ। चलिए सो लेट अस स्टार्ट विद द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12। स्टूडेंट्स जितने सिंपल हो उतने अच्छे लगते हैं। क्वेश्चन नंबर 12, सो ओ ए सी बी इज ए लुक एट योर बुक, keep your watch in your bag. In the figure OACB is the quadrant of a circle. ये है quadrant, केशव रिखी कर लो बात, बाद में बताते हैं। तो ये angle कौन सा होगा पता चला quadrant का मतलब, ठीक है ये 90 degree हो गया। OACB is the quadrant of a circle of radius 3.5, that means यहां से यहां तक का डिस्टेंस, एंड मोर ओवर यहां से यहां तक का डिस्टेंस दिस इज 3.5 ईच, रेडियस इज 3.5। डिस्टेंस OD, दिस इज गिवन टू बी 2 सेंटीमीटर, लेट मी टेक हियर D, दिस इज 2 सेंटीमीटर, BD इज बीइंग जॉइंड एंड यू नीड टू फाइंड एरिया ऑफ द शेडेड रीजन। केशव कौन सा चैप्टर चल रहा है, चैप्टर का नंबर बता। चलिए सो अब हम टू फाइंड द एरिया ऑफ द शेडेड पोर्शन व्हाट वी नीड टू डू, आउट ऑफ दिस होल क्वाड्रेंट, पूरे क्वाड्रेंट में से वी नीड टू सब्ट्रैक्ट एरिया ऑफ ट्रायंगल ओबीडी। सेक्टर कहां पे बन रहा है, सेक्टर के फॉर्मूले से आप वही बात बन जानी, क्वाड्रेंट सेक्टर में कन्वर्ट हो जाता है 90 डिग्री के एंगल के साथ, वो एक ही बात है। हाँ
हाँ क्वाड्रेंट का मतलब 1/4 ही है. I am telling it is quadrant and Prakriti is saying whole figure is 1/4 part of the circle. देखो कितनी अच्छी बात बोली मैंने, है ना? हाँ चलिए. So we want to find this shaded area. That means out of this quadrant, this triangle's area will be minus. Quadrant का area कार्तिक क्या होता है? इंटू पाई आर स्क्वायर. और सेक्शन में है ट्राइंगल का कौन सा एरिया फॉर्मूला यूज करेंगे हम? व्हाट एरिया फॉर द ट्राइंगल विल बी यूज्ड? ट्राइंगल के एरिया का फॉर्मूला नहीं आता आपको? हाफ इंटू बेस इंटू हाइट. व्हाट इज बेस? व्हाट इज हाइट? हाइट इज 2. चलिए राइट डाउन एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन. एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन इज इक्वल टू एरिया ऑफ क्वाड्रेंट माइनस एरिया ऑफ ट्राइंगल बीओडी. सो क्वाड्रेंट 1/4 इंटू पाई आर स्क्वेयर, ट्राइंगल हाफ इंटू बेस इंटू हाइट. So you will be having 1/4 into 22/7 r square. R is 3.5 square minus 1/2 base 3.5. Also aaya to hai 2. Acha height is 2. This will be 11 into 8, 7 is 5 आ जाएगा. दिस इज आफ्टर सॉल्विंग 8. देखो ये ऐसे है ना, 11 इंटू 3.5 इंटू 3.5 एंड नीचे 2 इंटू 7. हाँ जी विनीत मैम ठीक है. अच्छा इधर वाले 2 से लो जी. हाँ ओहो हो नया कटिंग आने लगी है मार्केट में, देखना जरा. 1/2 इंटू 4 स्क्वायर, 2 गेट कैंसिल. कौन सा कह रही है? इधर आओ प्लीज. हाँ ये कट हो सकता है, ये तो हो सकता है. ठीक है दिस इज, इसको सॉल्व करके कितना है? दिस इज 77. 8 कहाँ से आ गया? नीचे कुछ बचा ही नहीं है. कितना आ रहा आंसर? मुझे इस टर्म का आंसर बताओ. अच्छा आपने नीचे 10 लगाया होगा. 77/8 माइनस 3.5. कर लो सॉल्व. दिलप्रीत कैन आई सी योर नोटबुक? लेट मी सी योर नोटबुक. बच्चे दक्ष पास करना जरा. क्वेश्चन नंबर 12 इज गोइंग ऑन एंड दिलप्रीत जी ने सिर्फ 10th क्वेश्चन की फिगर बना के बैठे हैं. 9th किया, 10th 11 12 का है ये. हाँ अभी करना है ये. दिलप्रीत आपकी तो घर पे कंप्लेंट जाएगी. हाँ मैं अभी करना बता देते हैं. वेयर इज 11th क्वेश्चन? एवरीवन हैज नोटेड डाउन. चलिए लेट अस डू द नेक्स्ट वन. क्वेश्चन नंबर 13. अब नहीं 1 मिनट, सबने नोट कर लिया 1 मिनट. क्वेश्चन नंबर 13. ओ ए बी सी इज इंस्क्राइब्ड, अ स्क्वायर ओ ए बी सी इज इंस्क्राइब्ड इन द क्वाड्रेंट ओ ए बी क्यू.
there is a quadrant OA, OP, BQ, OABQ is a quadrant in which one square OABC is inscribed like this. In the quadrant, a square is inscribed and it is given that the OA is equal to 20 centimeter. This OA, that means side of the square, is given to be 20 centimeter. And we need to find area of the shaded portion. अब देखो shaded portion के area के लिए अगर आपसे कोई पूछे सक्षम for to find the area of shaded portion, what you will subtract from where you will subtract like quadrant के area में से square का area minus करना. बिल्कुल ठीक बताया. This is सक्षम में है from 10th we right giving the right answer. Out of quadrant one square is to be subtracted and you know side of the square is given to us, but to find the area of the quadrant we need radius. Radius is distance from center to the circumference. So we will find the radius by in such a way such that we can take the help from the given. Ye 20 hai na, each side is 20. Center se circumference ka distance, this is radius. And the radius that I have drawn for the quadrant, that is dash for the square. हाँ कौन बोल रहा है? ठीक बोल रहा है. That is diagonal of the square. जो हमारे quadrant की radius बनी, वो square का क्या है? तो अगर हम square का diagonal निकाल लें, हमारे पास quadrant का radius आ जाएगा. बस फिर बात बन गई. Quadrant में से square minus. चलो write down here. OB square is equal to OA square plus AB square. Pythagoras. Because each angle of square is 90 degrees. So I'm applying Pythagoras to find OB. So OB square, 20 square plus 20 square. 20 root 2 aega. OB square is 2 into 20 square. Square shifts on another side becomes square root. This is 20 root 2. 20 का स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा और 2 स्क्वायर रूट पे रह जाएगा. चाहे आप दूसरी तरह से सॉल्व कर लो, 400 प्लस 400 800, दैट विल अगेन 20 रूट 2. ठीक है. सो द डायगोनल ऑफ द स्क्वायर, दिस इज द रेडियस ऑफ द क्वाड्रेंट. देयरफॉर radius of the quadrant, this is equal to 20 root 2. Now, area of shaded portion. This is equal to area quadrant OPBQ minus area square OABC. So using the formula 1 by 4 pi r square for quadrant and side square for square. This is 1 by 4. Pi is 22 by 7. R square radius. Achha, pi ki value 3.14 given hai. 20 root 2 का स्क्वायर क्या 40 आएगा? 400 into 2, 800 आएगा. 800. साइड का स्क्वायर, साइड इज 20 स्क्वायर. सो यू कैन डू द कैलकुलेशंस. 228 विल बी द आंसर. सो यू कैन फाइंड इट योर सेल्फ बाय डूइंग द कैलकुलेशन. सो टुमारो इज संडे, बेटर टू सेंड योर नोटबुक्स of trigonometry as well as coordinate geometry. Okay, both the chapters. Okay, bache.